ओके गाइस, ये जो कंप्लीट पीसी बिल्ड है 50,000 रुपीज का कंप्लीट पीसी बिल्ड है। तो अनसर उसमें क्या क्या कंपोनेंट्स हम लोगों ने यूज किया है? इसमें सर की डिमांड थी तो हमने इसमें सबसे फास्ट सीपीयू Ryzen 5 5600X यूज करा है, जिसकी कॉस्ट 16,100 है। मदरबोर्ड यूज करा है गीगाबाइट का B450, कॉस्ट इसकी 6,900 रहने वाली है। ग्राफिक कार्ड साथ में पेयर करा है इंटेल का A3 86GB में 13,300। पावर सप्लाई हमने यूज करी है कॉर्सर की 550 वाट 3900 की। NVMe ने यूज करी है 512 Acer 5 ईयर वारंटी के साथ आती है 2600 में। कैबिनेट हमने यूज करी है इसमें Antec की NX292 3150 की कॉस्ट करती है। रैम इसमें लगी है आपकी D30 16GB रैम। ओके, टोटल पीसी बिल्ड का सर क्या प्राइस है? टोटल 49,000 कॉस्ट कराई है। तो गाइस, अगर कोई कंप्लीट पीसी बिल्ड बाय करना रहेगा तो आप आयनसर कंप्यूटर शो को जरूर कांटेक्ट कर सकते हो।